हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। कल हमने यस्टरडे वी हैव स्टडीड अबाउट द एंड्रोशियम। हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स कर लिया शुरू। उसमें हमने फ्लावर के बारे में पढ़ा। वी हैव रेड दैट देयर मे बी यूनिसेक्सुअल फ्लावर और बायसेक्सुअल फ्लावर। अदर देन दैट हमने मेल, जो मेल पार्ट है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है, माइक्रोस्पोर है एंड माइक्रोस्पोरेंजियम है, इसके बारे में अच्छे से पढ़ लिया। देन मेल गैमेटोफाइट के बारे में अच्छे से पढ़ लिया एंड द फॉर्मेशन ऑफ मेल गैमेट्स के बारे में हमने अच्छे से पढ़ लिया। देन वी हैव आल्सो रेड अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ द पॉलन ग्रेन। आज हम शुरू करने जा रहे हैं स्ट्रक्चर ऑफ द फ्लावर के अंदर अबाउट द गायनोशियम। जैसे एंड्रोशियम था, एंड्रोशियम वॉज द वर्ल ऑफ पॉलन ग्रेन्स, वैसे गायनोशियम इज द सॉरी एंड्रोशियम वॉज द वर्ल ऑफ स्टेमेंस। जितने भी स्टेमेंस है वर्ल में अरेन्ज है, 5 है, 6 है, 10 है, 15 है, दे आर अरेन्ज इन अ सीक्वेंस। उनका एक वर्ल फॉर्म होता है, उसको हम बोलते हैं एंड्रोशियम। इन द सेम वे गायनोशियम इज द वर्ल ऑफ द फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, means basically the carpel. Carpel जो होते हैं that forms the gynoecium. Gynoecium is the female reproductive part. It may have a single pistil or more than one pistil. See what we call to them. Monocarpellary means one carpel, single pistil, mono and carpel. Or more than one pistil means multi-carpel. More than one, di, bi, tri, tetra, carpel means carpel. In multicarpellary, the pistils may be fused together or free. They may be syn. Syn means fused. Carpus means carpels. The carpels that are fused, that is known as syncarpus, and the carpels that are free, that is known as apocarpus. Now let us see the example of all of the three. First of all, this is a hibiscus pistil. Hibiscus क्या होता है? Hibiscus होता है China rose. China rose is a bisexual flower, as you all know. ठीक है? इसका stigma, style, ovary and the thalamus. Thalamus is the part that is arranged to the flower. Now this part is the stigma. Stigma and these are syncarpus carpel. There are many carpels and they are fused together in the pistil of the papaver. As we said कि pistil में more than one carpel हो सकते हैं, they may be fused in the case of papaver and free in the case of mycelia. These are multicarpels in the case of mycelia. As you can see कि बहुत सारे carpels हैं and these are free. It is known as apocarpus and these fused one are known as syncarpus. Okay, fine. Now let us go further. Now, as we all know that structure of the flower, gynoecium. Gynoecium means the pistil. Pistil has three parts. Stigma. Stigma is this part where the pollen grains land. Basically, where the pollen grains land is known as the stigma. Then is the style. Style is the elongated and slender part beneath the stigma. Stigma ke niche style hoti hai. It is a long and slender part. Ovary. Ovary is the basal bulged part. Inside the ovaries, there are ovules present. Now let us go further and read more about this. Now what we read is that inside the ovary is the ovarian cavity, locule. जो ये ovary वाला part है, इसके अंदर ovarian cavity होती है. There is a space, empty space present, जिसको हम बोलते हैं locule. In which the placenta is located. Ovary की जो cavity होती है, that is filled with the placenta. This cavity is known as the locule, and locule is filled with the placenta.
arising from the placenta are ovules. Now, placenta mein, jaise ki this is the, basically, this whole part is the ovary. That means the bulge out part of the pistil. Ye ovary ki locule hai. Locule is located, the pink part is the placenta. Locule is filled with the placenta. This pink part is the placenta. And ye jo sare छे के छे आपको दिख रहे हैं, दीज आर द ओव्यूल्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6, दीज आर द ओव्यूल्स. एंड ओव्यूल्स का दूसरा नाम क्या है, मेगास्पोरेंजिया, मींस दीज कैरी द मेगास्पोर्स. नाउ द नंबर ऑफ ओव्यूल्स इन एन ओवरी मे बी 1, एक ओव्यूल में एक ही ओवरी. ये हमें बेसिकली कैसे पता चलेगा, ये हमें ऐसे पता चलेगा फ्रूट, बेसिकली जो ओवरी है आफ्टर फर्टिलाइजेशन, ओवरी कन्वर्ट्स इनटू फ्रूट एंड द ओव्यूल्स कन्वर्ट्स इनटू सीड्स. ठीक है, जैसे हमने वीट, राइस एंड मैंगो में देखा है, मैंगो में तो सबने देखा है कि मैंगो इज हैविंग ओनली वन सीड, सिंगल सीड, मींस इसकी ओवरी में भी एक ही ओव्यूल था, इसके फ्लावर की ओवरी में सिर्फ एक ओव्यूल था, इसलिए वी कॉल इट कि इसकी ओवरी में एक ओव्यूल था. एंड ऑन द अदर हैंड हमने देखा है ऑर्किड्स में, पपाया में, वाटरमेलन में, देर आर मेनी सीड्स इन अ सिंगल फ्रूट, थस इसका जो फ्लावर था उसकी ओवरी में ओव्यूल्स भी इतने ही थे जो फर्टिलाइजेशन के बाद सारे सीड्स में कन्वर्ट हो गए. नाउ लेट अस रीड अबाउट द ओव्यूल, स्ट्रक्चर ऑफ द मेगास्पोरेंजियम. ओव्यूल है जो, उसको मेगास्पोरेंजियम बोलते हैं. इट इज अटैच्ड टू द प्लेसेंटा बाय अ स्टॉक फ्यूनिकल. अब देखो, दिस इज द ओवरी, ओवरी की ये जो कैविटी है दैट इज फिल्ड विद द प्लेसेंटा, एंड प्लेसेंटा में ओव्यूल्स होते हैं. तो ओव्यूल्स प्लेसेंटा से चिपके हुए होंगे, अटैच्ड होंगे. वो अटैच्ड कैसे होते हैं, थ्रू अ स्टॉक जिसका नाम होता है फ्यूनिकल. वेयर इज द फ्यूनिकल, लेट अस फाइंड दिस पार्ट. ये सारी क्या है, ये एक ओव्यूल है, ये सारा एक ओव्यूल है. एंड दिस पार्ट इज द फ्यूनिकल दैट इज अटैच्ड टू द प्लेसेंटा. ये स्टॉक है जो प्लेसेंटा से अटैच होती है. और ये जो पॉइंट होता है ना, जिस पॉइंट पे अटैच होती है तो उसको क्या बोलते हैं, हाइलम. एंड हाइलम इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू रिमेम्बर. हाइलम आपने याद करना है कि जिस पॉइंट पे ओव्यूल है प्लेसेंटा से अटैच्ड होती है उसको हम बोलते हैं, उस पॉइंट को बोलते हैं हाइलम. ओके, नाउ ओव्यूल्स की प्रोटेक्शन के लिए इनवेल्प्स होते हैं, कवरिंग्स होते हैं. ठीक है, उन कवरिंग्स का क्या नाम होता है, इंटेग्यूमेंट्स. देखो, जो ओव्यूल की स्टॉक है उसका नाम होता है फ्यूनिकल. जो जिस पॉइंट पे फ्यूनिकल अटैच होता है प्लेसेंटा के साथ उसका नाम होता है हाइलम. एंड जो ओव्यूल की कवरिंग्स है उसका नाम क्या होता है, इंटेग्यूमेंट्स. एक्सेप्ट एट द टिप वेयर अ स्मॉल ओपनिंग इज प्रेजेंट. जैसे कि हमने देखा था पॉलन ग्रेन में एक्साइन पे स्पोरोपोलिनिन था, एक्सेप्ट वन प्लेस दैट इज नोन एज द पोर, जर्म पोर. पॉलन ग्रेन पे एक ऐसा पॉइंट था जिसपे स्पोरोपोलिनिन की एब्सेंस थी, उसको हम बोलते थे जर्म पोर. वैसे ही ओव्यूल में भी एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पे इंटेग्यूमेंट्स क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं. उस स्मॉल ओपनिंग को क्या बोलते हैं, माइक्रोपाइल. ठीक है, माइक्रोपाइल. वेयर इज द माइक्रोपाइल, लेट अस फाइंड. ये देखो, दिस इज द ओव्यूल, दिस इज द फर्स्ट इंटेग्यूमेंट, सेकेंड इंटेग्यूमेंट, है ना. इस पॉइंट पे आके दोनों इंटेग्यूमेंट्स एब्सेंट है एंड दिस पोर इज नोन एज द माइक्रोपाइल. एंड माइक्रोपाइल ही ऐसा पोर है जहां पे जो मेल पोलन ट्यूब है वो एंटर करती है और मेल गैमेट्स एंटर करते हैं. ठीक है, जर्म पोर क्यों था पोलन ग्रेन पे, ताकि पोलन ट्यूब निकल सके. एंड माइक्रोपाइल क्यों है ओव्यूल पे, ताकि पोलन ग्रेन इसके अंदर जा सके एंड मेल गैमेट्स इसको अल्टीमेटली जाके फ्यूज कर सके. ओके, Now,
जहां पे माइक्रोपोल है, माइक्रोपाइल है, ठीक है, इसकी ऑपोजिट साइड को हम बोलते हैं चैलेजा. ओके, डू यू अंडरस्टैंड? हमने कौन कौन से पार्ट्स कर लिए? वी हैव रेड अबाउट द हाइलम. हाइलम इज द पॉइंट जहां पे ओव्यूल अटैच्ड होता है प्लेसेंटा में. ट्यूनिकल इज द स्टॉक जिसकी हेल्प से वो अटैच्ड होता है. माइक्रोपाइल इज द पोर जहां पे इंटेग्यूमेंट एब्सेंट होते हैं. जिस वाली साइड पे माइक्रोपाइल प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं माइक्रोपाइलर पोर. ठीक है, दो इंटेग्यूमेंट्स होते हैं. इंटेग्यूमेंट्स क्या होते हैं? कवरिंग्स ऑफ द ओव्यूल. एक होता है न्यूसेलस. न्यूसेलस हम पढ़ेंगे आगे कि ये न्यूट्रिशियस पार्ट होता है, ये ओव्यूल को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है. एंड ये जो मेन पार्ट है ओव्यूल के अंदर जहां पे हमारे बेसिकली मेगास्पोर्स प्रेजेंट होंगे उसको बोलते हैं एम्ब्रियो सैक. जैसे पॉलन ग्रेन को हम बोलते थे मेल गैमेटोफाइट, वैसे ही एम्ब्रियो सैक को हम बोलेंगे फीमेल गैमेटोफाइट. ओके, आई होप आपको ये सारे पॉइंट समझ आ गए होंगे. नाउ चैलेजा को बेसल पार्ट माना जाता है एंड माइक्रोपोल को एपिकल पार्ट माना जाता है. माइक्रोपोल वोवल एंड होते हैं जहां पे इंटेग्यूमेंट्स नहीं प्रेजेंट होते. एंड चैलेजा क्या होता है? माइक्रोपाइल के ऑपोजिट वाला, चैलेजल पोल एंड द माइक्रोपाइलर पोल. ये उसके नाम रख दिए हैं हमने बेस्ड ऑन देयर स्ट्रक्चर. नाउ आगे बढ़ते हैं. सी, enclosed within the integuments there is a mass of cells called nucellus. Nucellus mass of cells होता है. ये क्या करता है? Reserved food देता है हमारे ovule को. Okay, now compare करो and मुझे बताओ कि in the case of pollen grains या microsporangia, microsporangia के case में कौन देता है इसको न्यूट्रिशन? एंड कमेंट्स में आंसर करो. नाउ द नेक्स्ट थिंग इज दैट इनसाइड द न्यूसेलस इज द एम्ब्रियो सैक. दिस इज द हाइलम. दिस इज द पॉइंट वेयर द ओव्यूल इज अटैच्ड टू द ओवरी. दिस इज द फ्यूनिकल. दिस इज द स्टॉक जिसकी हेल्प से ओव्यूल प्लेसेंटा से अटैच्ड है. माइक्रोपाइल वो पॉइंट है जहां पे हमारे integuments absent. Micropylar pole वो वाला पोल होता है जहां पे माइक्रोपाइल प्रेजेंट होता है. आउटर एंड इनर इंटेग्यूमेंट्स क्या है? कवरिंग्स है ओव्यूल की, ओव्यूल को प्रोटेक्ट करने के लिए. न्यूसेलस क्या है? वो पार्ट है जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है. एंड एम्ब्रियो सैक इज द फीमेल गैमेटोफाइट जहां पे मेगास्पोर्स या फीमेल गैमेट्स प्रेजेंट होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं. दिस वन इज द चैलेजल पोल. ठीक है, माइक्रोपाइल के ऑपोजिट वाला पोल होता है, दैट इज द चैलेजल पोल. नाउ एन ओव्यूल जनरली हैज सिंगल एम्ब्रियो सैक फॉर्म्ड फ्रॉम अ मेगास्पोर. जब एक मेगास्पोर बन गया विद द हेल्प ऑफ मियोसिस तो उसमें एक एम्ब्रियो सैक बनेगा. ठीक है, एम्ब्रियो सैक में क्या होता है ये हम आगे बढ़ते हैं. अब मेगास्पोर, मेगास्पोरेंजिया के अंदर मतलब कि ओव्यूल के अंदर मेगास्पोर के बनने के प्रोसेस को हम बोलते हैं मेगास्पोरोजेनेसिस. मेगास्पोरोजेनेसिस मतलब फीमेल गैमेट के बनने का प्रोसेस. और इसको बनाता कौन है? इसको बनाता है मेगास्पोर मदर सेल. ठीक है, जिसकी शॉर्ट फॉर्म होती है एमएमसी. ओके, नाउ ओव्यूल्स जनरली डिफरेंशिएट अ सिंगल एमएमसी इन द माइक्रोपाइलर रीजन ऑफ द न्यूसेलस. देखो ये क्या है? ये है न्यूसेलस. ये वाला पार्ट है न्यूसेलस. अब देखो ये बेसिकली इस पार्ट के माइक्रोपाइल के एंड वाला एक सेल क्या बन जाता है? मेगास्पोर मदर सेल.
मेगास्पोर मदर सेल बड़ा हो जाता है एंड उसमें क्या आ जाता है, डेंस साइटोप्लाज्म एंड एक बहुत ही प्रोमिनेंट न्यूक्लियस, डेंस न्यूक्लियस आ जाता है, ठीक है। फिर ये क्या कर देता है, मियोसिस। एंड हमें पता है मियोसिस के प्रोसेस को हमने डिटेल में पढ़ा है, एक मियोसिस, जब एक सेल मियोसिस अंडरगो करता है तो वो इन द रिजल्ट फॉर्म करता है 4 मेगास्पोर्स, ठीक है। इस प्रोसेस को हम एक बार दोबारा से देखते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। सी, दिस इज द न्यूसेलस। न्यूसेलस का एक सेल माइक्रोपाइल वाले एंड से क्या बन जाएगा, मेगास्पोर मदर सेल। ये मेगास्पोर मदर सेल में साइटोप्लाज्म भी डेंस होगा एंड न्यूक्लियस भी प्रोमिनेंट होगा बिल्कुल, ठीक है। अब ये वाला सेल क्या करेगा, धीरे धीरे मियोसिस करेगा, ये मियोसिस कर रहा है एंड यहाँ पे इसकी मियोसिस क्या हो गई है, कंप्लीट हो गई है। जब मियोसिस कंप्लीट हो गई तो क्या बना है, मेगास्पोर टेट्राड, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है, माइक्रोपाइल वाली एंड से एक सेल मेगास्पोर मदर सेल बन गया एंड उसने मियोसिस कर ली इन द वर्टिकल सीक्वेंस, ठीक है। वर्टिकल सीक्वेंस में ही ये चारों सेल्स अरेंज्ड हैं। इस चीज को याद रखना आपने, यही चीज आपके आगे काम आने वाली है, कैसे वो मैं बताती हूँ। आई होप आपको इतना पार्ट समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, नेक्स्ट पार्ट में ये कैसे पूरा एम्ब्रियो सैक बना रहा है। नाउ सी, देखो ये माइक्रोपाइलर वाले एंड वाला जो है, इन मेजोरिटी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स 1 मेगास्पोर इज फंक्शनल व्हाइल अदर 3 डीजनरेट। द फंक्शनल मेगास्पोर डेवलप्स इनटू फीमेल गैमेटोफाइट। ये क्या है हमारा, मेगास्पोर, ठीक है। ये जो मेगास्पोर है हमारा, ये क्या कर देता है, इसमें इसमें से जो एक है ये 4 बने हैं ना, 4 में से सिर्फ एक फंक्शनल रहता है, ठीक है, बाकी सारे क्या हो गए हैं, डीजनरेट हो गए हैं, एक फंक्शनल रह गया। अब ये क्या करेगा, आगे जाके फीमेल गैमेटोफाइट बनाएगा। फीमेल गैमेटोफाइट को क्या बोलते हैं, एम्ब्रियो सैक बोलते हैं। द एम्ब्रियो सैक फॉर्मेशन फ्रॉम अ सिंगल मेगास्पोर इज कॉल्ड मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। नाउ आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन बन गया, दैट व्हाई हायर प्लांट्स आर नोन टू अंडरगो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। एक मेगास्पोर मदर सेल मियोसिस करता है, 4 सेल बनाता है, 4 सेल बनने के बाद एक सेल फंक्शनल रहता है, बाकी सारे सेल्स जो है 3 के 3 वो डीजनरेट हो जाते हैं। जब वो डीजनरेट हो जाते हैं तो एक रह जाता है और एक से ही क्या बनता है, फीमेल गैमेटोफाइट बनता है, मतलब एक स्पोर से सारा फीमेल गैमेटोफाइट बन रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। ओके, इतना समझ आ गया। नाउ फीमेल गैमेटोफाइट के बनने के प्रोसेस को पढ़ते हैं। सी, The nucleus of the functional megaspore divide mitotically to form nuclei. देखो, ये था हमारा functional megaspore जो एक बच गया था, बाकी 2 degenerate हो गए थे। अब इस चीज को याद रखना है कि ये वाला end है micropylar end और ये वाला end है chalazal end। ये आपको याद रखना है। ये कैसे याद रखोगे? ये मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। देखो, ये है यहाँ पे पड़ा है, ठीक है? और ये वाला जो ovule के अंदर है, ovule के अंदर this one is the micropylar end. And this one is the chalazal end, ठीक है? ऐसे ही आगे जाके development करेगा, development में भी ऐसे ही show होगा। Now, the nucleus divides mitotically. Mitotically divide करते हैं, मतलब ये अभी haploid है। ये वाला nucleus भी haploid आएगा और ये वाला nucleus भी haploid होएगा, ठीक है? क्योंकि haploid cell mitosis कर रहा है। क्योंकि हमारा हैप्लॉइड सेल माइटोसिस कर रहा है तो ये 2 हैप्लॉइड न्यूक्लियस फॉर्म करेगा। उसके बाद द न्यूक्लियाई अगेन डिवाइड 2 टाइम्स फॉर्मिंग 4 न्यूक्लिएट एंड 8 न्यूक्लिएट स्टेजेस। अब 4 टाइम, 2 बार, एक बार ये कर रहा है, एक बार ये कर रहा है, 2 बार हो गया और ये फिर से दोबारा करेगा, ये भी एक बार फिर से करेगा तो 2 से क्या कितने सेल बन गए, 4 सेल बन गए और यहाँ पे 4 सेल बन गए। टोटल कितने हो गए, ये हो गया हमारा 4 न्यूक्लिएट एंड ये हो गया हमारा 8 न्यूक्लिएट एम्ब्रियो सैक।
अब जो हमारा मेन एम्ब्रियो सैक होता है, जो फुली डेवलप्ड होता है, दैट इज 8 न्यूक्लिएटेड एम्ब्रियो सैक, ठीक है. These divisions are free nuclear. That is, nuclear divisions are not followed by cell wall formation. यहाँ पे देखो सिर्फ न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है और कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है. फ्री न्यूक्लियर डिविजन कहते हैं ऐसी डिविजन को, ये आपको पता ही है. ओके, अब देखो, अब एक बार 8 न्यूक्लियर स्टेज आ गई हमारे पास, तो सेल वॉल्स आर लेड डाउन लीडिंग टू ऑर्गेनाइजेशन ऑफ टिपिकल फीमेल गैमेटोफाइट. वो कैसे? 6 ऑफ द 8 न्यूक्लियर आर सराउंडेड बाय सेल वॉल्स एंड ऑर्गेनाइज्ड इनटू सेल्स. रिमेनिंग 2 न्यूक्लियर आर पोलर न्यूक्लियर एंड सिचुएटेड बिलो द एग एपरेटस इन द सेंट्रल सेल. देखो हमारे पास टोटल थे 8 न्यूक्लियस. 8 न्यूक्लियस में से 6 के बाहर सेल वॉल बन जाती है एंड जो 2 न्यूक्लियस है वो सेंटर में रह जाते हैं, उनका नाम होता है पोलर न्यूक्लियाई. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, पोलर न्यूक्लियाई की पोजीशन, पोजीशन कहाँ पे होती है? एग एपरेटस के नीचे, ठीक है. वो मैं आपको बताती हूँ कि कैसे एग एपरेटस के नीचे. एग एपरेटस क्या होता है बेसिकली, वो हम करते हैं. पहले आप इतना देख लो, पोलर न्यूक्लियाई की जो पोजिशन होती है दैट इज बिलो द एग एपरेटस एंड पोलर न्यूक्लियर सेल वॉल से सराउंडेड नहीं होते हैं, ठीक है. ओके, नाउ आपको पता चल ही गया है कि जो हमारा मैच्योर फीमेल गैमेटोफाइट है दैट इज 8 न्यूक्लिएटेड एंड 7 सेल्ड. क्यों? क्योंकि 8 में से 6 के बाहर बन गई सेल वॉल, 6 के बाहर तो सेल वॉल बन ही गई, ठीक है. एंड जो एक बच गया दैट इज अ 7 सेल्ड. सेल्ड कैसे हो गया 7 सेल्ड, वो मैं आपको अभी दिखाने वाली हूँ. पहले हम देख लेते हैं इसकी अरेंजमेंट कि फीमेल गैमेटोफाइट में बेसिकली सेल्स अरेंज कैसे होते. 3 सेल्स आर ग्रुप्ड एट द माइक्रोपाइलर एंड. अब देखो हमने कैसे किया था, हम इमेजिन कर रहे थे इस वाले एंड को माइक्रोपाइल एंड इस वाले एंड को चैलेजल. अब इन्होंने जो अरेंजमेंट दिखाई है दैट इज बेसिकली द रिवर्स ऑफ इट, तो उल्टा कर दो अपनी इमेजिनेशन को जो भी आप कर रहे थे, ठीक है. क्योंकि हमने जो 8 सेल्स बनाए थे वो तो बिल्कुल सिंपल थे ना. अब 8 सेल कौन से बनाए थे हम दोबारा से देख लेते हैं. ये देखो ये बने थे हमारे 8 सेल्स. यहाँ पे तो माइक्रोपाइलर एंड है एंड यहाँ पे चैलेजल एंड है, ये तो आपको दिख ही गया ना. बस इस वाले सेल्स को अब आप क्या कर दो, इस वाली इमेजिनेशन को आप उल्टा कर दो जैसे इन्होंने यहाँ पे किया, ठीक है. फिर हम देखते हैं कि आगे जाके हमारा क्या बनने वाला. कर दिया उल्टा, तो देखो 3 सेल्स आर ग्रुप्ड एट द माइक्रोपाइलर एंड एंड फॉर्म द एग एपरेटस. अब ये चीज बिल्कुल फाइनल है, फुली फाइनल है. माइक्रोपाइलर एंड, माइक्रोपाइलर एंड कौन सा होता है? जहां पे इंटेगुमेंट्स नहीं होते हैं, ठीक है, जो एक बिना विदाउट इंटेगुमेंट के पोर प्रेजेंट होता है ओव्यूल के अंदर, वहां वाली साइड पे हमारा एग एपरेटस बनता है, ठीक है. और एग एपरेटस के नीचे क्या होते हैं? पोलर न्यूक्लियाई. देखो माइक्रोपाइल के तो नीचे ही है ना ये, अगर हम उल्टा करके देखेंगे तो माइक्रोपाइल के नीचे है. Synergids have special cellular thickening and form at the micropylar tip called filiform apparatus. Egg apparatus है, ठीक है? Egg apparatus बनता कहाँ पे है? Micropyle वाले end पे. इसमें 2 synergids होते हैं and 1 egg cell होता है. Egg apparatus में क्या कुछ होता है? 2 synergid and 1 egg cell, ठीक है? अब सिनर्जिड्स के पास स्पेशल एपरेटस होता है, वो किसका बना होता है? सेलुलर थिकनिंग का, सेलुलोज थिकनिंग का बेसिकली. इसको हम बोलते हैं फिलीफॉर्म एपरेटस. ये फिलीफॉर्म एपरेटस का क्या काम होता है आपको फर्टिलाइजेशन में आगे पता चलेगा. ये बेसिकली पॉलन ट्यूब को गाइड करता है, मेल गैमेट्स को गाइड करता है एग की तरफ, क्योंकि एग की तरफ उसने फ्यूज करना होता है. 3 cells at the chalazal end are called the antipodals. Now देखो ये question बहुत ही ज्यादा important है boards के लिए. Structure of female gametophyte. Female gametophyte के ये diagram आपने as it is बनानी है,
ऊपर वाली साइड चैलेजल एंड चैलेजल वाली साइड पे जो थ्री सेल्स है हमारे, दीज आर द एंटीपोडल्स. बीच में जो हमारा है दैट इज द पोलर न्यूक्लियर. पोलर न्यूक्लियर कहाँ होता है? एग एपरेटस के नीचे. और एग एपरेटस में दो सिनर्जिड्स एंड एक एग सेल होता है. एग सेल हमारा ये पड़ा है एंड ये दो जो है हमारे सिनर्जिड्स हैं जिनके पास ये फिलीफॉर्म एपरेटस है. फिलीफॉर्म एपरेटस क्या होता है? सेलुलर थिकनिंग होती है सिनर्जिड सेल्स की. ठीक है. लार्ज सेंट्रल सेल हैज टू पोलर न्यूक्लियाई. अब ये सेल जो पोलर न्यूक्लियाई, देखो ये हमारा लार्ज सेल है एंड इसमें क्या है? टू पोलर न्यूक्लियाई. सो देखो थ्री सेल्स हमारे ये हो गए, थ्री सेल्स हमारे ये हो गए एंड एक सेल हमारा हो गया पूरा एग एपरेटस वाला. ठीक है. इसको हम इस तरीके से भी सम, कई बुक्स में इसको लिखा जाता है कि ये वाले तीन सेल्स हैं, ये वाले तीन सेल्स हैं और एक सेल हो गया हमारा ये वाला जिसमें दो पोलर न्यूक्लियाई है. और कई बुक्स में इसकी जगह पे ये लिखा होता है, कई बुक्स में ये वाले पूरे सेल को, एग सेल को, ये जो एम्ब्रियो सैक है ना इसको ये एक सेल माना जाता है. तो ये डिपेंड करता है, बस आपको ये याद रखना है फीमेल गैमेटोफाइट जो मैच्योर है दैट इज 8 न्यूक्लिएटेड एंड 7 सेल. ठीक है. देखो दोनों ही चीजें सही है क्योंकि हमें पता है कि इसके अराउंड कोई भी सेलुलर थिकनिंग नहीं है. ये सेल है भी, ये सेल नहीं भी है. ठीक है. अब ये जो सेंट्रल सेल है, ये सेंट्रल सेल इन्होंने इसी को किया हुआ है, ये फुल वाले सेंट्रल, इसको नहीं मेंशन किया सेंट्रल सेल, ये पूरे वाले सेल कोई सेंट्रल सेल माना गया. तो ये डिपेंड करता है अपॉन बुक्स टू बुक्स, यू हैव टू सी अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी. एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग यही वाले सेल को, पूरे बिग सेल को, ये जो पूरा एम्ब्रियो सैक है उसको एक सेंट्रल सेल माना गया है. तो आपको पता चल गया. अब कैसे है ये सेवन न्यूक्लिएटेड, सॉरी सेवन सेल्ड एंड एट न्यूक्लिएटेड स्टेज. अब एक हम समरी देख लेते हैं. बिल्कुल ओके. न्यूसेलस में से जो एक सेल है वो बन जाता है माइक्रोस्पोर मदर सेल. माइक्रोपाइलर एंड वाला न्यूसेलस में से एक सेल बन गया माइक्रोस्पोर मदर सेल. उसने कर ली मियोसिस. जब वो मियोसिस कर देगा तो वो चार सेल्स बना लेगा. चार सेल्स में से एक सेल क्या है वो बच जाएगा, बाकी तीनों सेल क्या हो जाएंगे? डीजेनरेट हो जाएंगे. अब ये सेल ने क्या कर दी? माइटोसिस, दूसरी बार माइटोसिस, तीसरी बार माइटोसिस करने के बाद वो क्या बन गया? वो बन गया एट न्यूक्लिएटेड. जब वो एट न्यूक्लिएटेड बन जाएगा तब तक होगी हमारी फ्री न्यूक्लियर डिवीजन. उसके बाद हमारी सेल वॉल बननी शुरू हो जाएगी. सेल वॉल बनेगी छह सेल्स के अराउंड. जो दो न्यूक्लियसेस होंगे वो फ्री होंगे और उनको हम बोलेंगे पोलर न्यूक्लियाई. जो पोलर न्यूक्लियाई प्रेजेंट होंगे दे विल बी प्रेजेंट बिलो द एग एपरेटस. एग एपरेटस होता कहाँ पे है? माइक्रोपाइल वाली साइड पे. सी दिस इज द माइक्रोपाइल. ये हमारा पूरा ओव्यूल है. अब ओव्यूल ऐसे दिख रहा है, ये आपको दिख रहा है. ये क्या है? इंटेगुमेंट वन, इंटेगुमेंट टू. ये न्यूसेलस का जो एक सेल है, देखो जब ओव्यूल ही बन गया तो न्यूसेलस का क्या काम रहा? न्यूसेलस के थोड़े से सेल्स रहते हैं बट ओव्यूल फॉर्मेशन होने के बाद बेसिकली, क्योंकि देखो ओव्यूल फॉर्म होने के बाद भी न्यूसेलस उसको नरिशमेंट तो देता रहता है बट कंपैरेटिवली द सेल्स आर लेस. अब ये जो ये पार्ट है ना, ये जो हमारा एम्ब्रियो सैक है ना, ये न्यूसेलस के अंदर ही बना. ठीक है. इसकी माइक्रोपाइल वाली साइड पे है हमारा एग एपरेटस. सेंट्रल सेल में दो पोलर न्यूक्लियाई है. ठीक है, दो न्यूक्लियाई. दिस इज द वैक्यूल प्रेजेंट एंड ये चैलेजल एंड पे थ्री सेल्स जो है इनको बोलते हैं एंटीपोडल सेल्स. ठीक है. एंड ये सारा क्या बना रहा है? ये एम्ब्रियो सैक बना रहा है. जो हमारा मैच्योर एम्ब्रियो सैक है दैट इज सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएटेड. सेवन सेल्स कौन कौन से हैं, कैसे कैसे किस टाइप से उसको लिया जाता है ये भी मैंने आपको बता दिया. एंड एट न्यूक्लिएटेड क्यों है ये भी मैंने आपको बता दिया. तो आज के लिए हमारा इतना ही टॉपिक था. आई होप आपको समझ आ गया होगा. हमने गायनोशियम के बारे में पढ़ा. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव रेड दैट व्हाट इज गायनोशियम.
gynoecium may be multicarpillary or monocarpillary. मल्टीकार्पिलरी के केस में एपोकार्पस हो सकता है, सिनकार्पस भी हो सकता है, उसकी हमने फोटोग्राफ भी देखी और एग्जांपल्स भी की, ठीक है। देन हमने कार्पेल के तीनों पार्ट्स को डिटेल में पढ़ा। तीनों पार्ट्स में हमने देखा कि स्टिग्मा और स्टाइल जो है वो बेसिकली पॉलन ग्रेन की हेल्प कर रहे हैं कि पॉलन ग्रेन लैंड कर जाए उस पे एंड देन वो ओवरी तक पहुंच जाए। मेन काम जो करती है ओवरी करती है। ओवरी के अंदर जो कैविटी होती है दैट इज द लोक्यूल। लोक्यूल के अंदर प्लेसेंटा होता है एंड प्लेसेंटा के अंदर ओव्यूल होता है। ओव्यूल सिंगल भी हो सकता है, मेनी भी हो सकते हैं। सिंगल एज इन द केस ऑफ मैंगो एंड मेनी एज इन द केस ऑफ वाटरमेलन, ठीक है। एंड जिस पॉइंट पे प्लेसेंटा पे अटैच्ड होता है ओव्यूल उसको बोलते हैं हाइलम। हाइलम इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट एंड फ्यूनिकल वो स्टॉक है जिससे वो अटैच्ड होता है।